सबसे पहले मैं ये दुआ करता हूँ अल्लाह के कायनात बेहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद, आप हजरात की इस मेहनत को बारगाह जनाबे सैयदा में अजरे जजील के साथ कबूल फरमाएं। और माशाल्लाह जिन हजरात ने मुझसे पहले आप हजरात की खिदमत में तिलावत की सूरत में, मनकबत की सूरत में, फ़ज़ाइल व मसाइब की सूरत में गुलहाय अकीदत पेश किए, अल्लाह तबारक व ताला उनकी इस मोहब्बत को, इन गुलहाय अकीदत को अजर जज़ील के साथ कबूल, उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। और उसके बाद मैं ये उम्मीद करता हूँ कि जो थोड़ा सा वक्त मैं आप हजरात को ज़हमत दूँ, आप बड़े खलूस के साथ, तआवुन के साथ, तवज्जो के साथ समाअत फरमाएंगे। की खिदमत में कुरान मजीद से दो छोटी छोटी आयतें पढ़ने का शरफ हासिल किया, ये सूरह आला की आयतें हैं। इरशाद है, बल तो सिरून हयात दुनिया, ये लोग तो दुनिया के पीछे पड़े हुए हैं, हालांकि दुनिया फानी है, बल आखिरत तो खैरुन, और जबकि आखिरत जो है वो अच्छी भी है, बाप का और बाकी रहने वाली भी है। दोनों छोटी छोटी आयतों में पूरी दुनिया का भी नक्शा बता दिया और पूरी आखिरत का भी बता दिया। अजीज़ान ग्रामी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मजलिस की तारीफ ही ये है, औकात लोग इसे हल्का समझें तो ये दूसरी बात है, वरना आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का ये मकतब, ये दर्स, ये वो मदरसा और ये वो गोया सेंटर और मकतब है कि जिसमें अल्फ़ाबेट से लेके PhD तक प्यासों की प्यास बुझाई जाती है और उन्हें इल्म प्रोवाइड किया जाता है। अजीज़ान ग्रामी, और दूसरी बात लोग पूछते हैं मजलिस तो इसका खुलासा क्या है, दो लफ्जों में अगर आप चाहें तो अर्ज कर दूं, फ़ज़ाइल अली का और मसाइब हुसैन। मजलिस नाम है फ़ज़ाइल अली इब्ने अबी तालिब का और मसाइब सैयद शुहदा का। शायद इसी के पेश नज़र उसने कहा था, इस्लाम के दामन में बस इसके सिवा क्या है, एक ज़र्बे यदुल्ला ही, एक सजदा शब्बीरी। या तो अली इब्ने अबी तालिब के फ़ज़ाइल, और मैं अर्ज़ करूँ आप हज़रात की खिदमत में पाक पैगंबर की एक बड़ी मशहूर हदीस है, हुज़ूर फरमाते हैं कोई नमाज कबूल नहीं जिसमें सूरह फातिहा ना पढ़ी गई हो। बिस्मिल्लाह नमाज में दो दो मरतबा भी पढ़िए मगर फातिहा पढ़ना पड़ेगी,
سورہ یاسین بہت عظیم سورت ہے قرآن مجید کی, لیکن اگر آپ فاتحہ کی جگہ پہ سورہ یاسین پڑھیں گے نماز نہیں ہوگی, تلاوت ہو جائے گی مگر نماز نہیں ہوگی. سورہ رحمان لوگ بہت جھوم جھوم کے پڑھتے ہیں, لیکن اگر نماز میں سورہ رحمان پڑھیں گے سورہ الحمد کی جگہ تو نماز نماز نہ کہلائے گی. با ارشاد ہے اب اس کو لے لیجئے اور اس کو سمجھ لیجئے کہ لا صلاۃ نماز ہے ہی نہیں سوائے سورہ فاتحہ کے. جس طرح نماز بغیر سورہ فاتحہ کے نامکمل, نا تمام اور ناقابل قبول ہے, اسی طرح پیغمبر کا فرمان ہے زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب, اپنی مجلسوں کو علی ابن ابی طالب کے ذکر کے ساتھ زینت دو. بس جس طرح نماز بغیر فاتحہ کے نہیں, مجلس بغیر ذکر علی کیا ہوگی اس میں ذکر علی نہ ہو. اور عزیزان گرامی میں ایک عرض کروں آپ حضرات کی خدمت میں, جس طرح آج دنیا والوں کے پاس ایک ایسی چیز موجود ہے وہ یہاں پہ رکھتے ہیں, بٹن دباتے ہیں اور اس سے معلوم کر لیتے ہیں کہ خون کی رفتار کیا ہے, جہاں سے ایک قطرہ خون لیتے ہیں وہ اس پہ رکھتے ہیں اور اس سے معلوم کر لیتے ہیں کہ خون میں شوگر کا مقدار اور اس کی تعداد کیا ہے. اگر کسی دن کوئی ایسا آلہ بھی ایجاد ہو گیا تو ایک مرتبہ توجہ رکھیں, صلوات پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد, یہ میں آپ کے لیے ریپیٹ کر رہا ہوں. جب دنیا کے پاس ایک ایسی صورت موجود ہے, یہاں پہ رکھتے ہیں بٹن دباتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ بلڈ پریشر اس کی مقدار کیا ہے, ایک قطرہ خون کا اس پہ لگاتے ہیں اور اس سے پڑھ لیتے ہیں کہ خون میں شوگر کی مقدار کیا ہے. جس دن دنیا کو کوئی ایسا آلہ مل گیا کہ اپنے بازو پہ رکھ کے یا پیشانی پہ رکھ کے یا زبان کے نیچے رکھ کے یہ معلوم کر سکیں کہ انہیں آل محمد سے محبت کا مقدار کیا, جس دن آل محمد سے محبت کا مقدار انہیں معلوم ہو جائے گا, میں دعوے سے کہتا ہوں, یہ نہیں کہہ سکتا کہ سارے سنی شیعہ ہی ہو جائیں گے, مگر یہ اعلان سے کہتا ہوں پھر شیعوں کی دشمنی چھوڑ دیں گے. سلمان نے کبھی اور ہی نہیں کیا, پیغمبر کی زندگی کے آخری لمحات ہیں اور امت نے یوں پیغمبر کو چھوڑ دیا جیسے پیغمبر کے ساتھ کچھ لینا دینا ہی نہ تھا, حالانکہ پیغمبر آخری پیغمبر تھے اور اس کے بعد کوئی نبی آنے والا نہ تھا اور قرآن آخری کتاب تھی جو وہ دے کے اپنی امت کو دنیا سے جا رہے تھے. مگر آپ کو معلوم ہے پیغمبر کی تدفین کے لیے زیادہ زیادہ 9, 10 یا 12 آدمی موجود تھے, یہ اتنی امت کہاں گئی, وہ کیا کر رہے تھے. عزیزان گرامی, جو پیغمبر نے پیغام 125,000 کے مجمع میں دیا تھا وہ لوگوں میں سقیفے میں جا کے ڈیلیٹ کر دیا اور اپنا نظام جو تھا اسے شروع کر دیا, اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ پیغمبر کے جنازے پہ لوگ نہیں آئے, تدفین پہ لوگ نہیں آئے, اور پیغمبر کے ماں باپ, پیغمبر کی سب سے قریب ترین رشتہ دار جس کے استقبال کے لیے پیغمبر اٹھتے تھے, جناب زہرا کا انتقال ہوا. اب اگر امت بھی اسی طرح کی امت رہ گئی ہوتی, حالات نارمل ہی ہوتے, تو بیوی کا دروازہ نہ جلتا اور بیوی کی قبر پیغمبر کے پہلو میں بنتی, بلکہ آپ کو یہ مل جائے گا کہ بیوی کے جنازے پہ چند لوگ آئے اور وہ بھی رات کی تاریکی میں دفن کیا علی ابن ابی طالب نے, اور شاہ کو تو اجازت بھی نہیں دی کہ وہ دفن کے اوپر موجود ہوں اور وہ جنازے پہ آئیں. اور اس کے بعد پھر آل محمد کا ایک اور جنازہ, جسے حضرت امام حسن کا جنازہ, پیغمبر جسے کندھوں پہ بٹھا کہتے تھے حسن و نصف شبیہتی, حسن میری آدھی تصویر ہے, اللہ یہ میرا بیٹا سید ہے, سردار ہے, اللہ اس کے ذریعے سے دو گروہوں کو صلح کرائے گا اور مسلمانوں کے خون کو بہنے سے بچا لے گا. عزیزان گرامی, کبھی دوسرے زانو پہ حسین اور ایک زانو پہ حسن کو بٹھا کہتے تھے الحسن والحسین سیدہ شباب آل الجنہ, یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. ایک جملہ یہاں عرض کرتا ہوں, وہ اب سمجھنا آپ کا کام ہے, یہ حسن حسین کے
جتنے فضائل ہیں وہ ان کی عبادتوں اور محنتوں کے نتیجے میں نہیں, وہ پہلے سے ہی فضائل لے کے دنیا میں آئے ہیں آپ حضرات کی. پیغمبر یہ نہ فرماتے یہ جوانان جنت کے سردار ہیں, اب کس طرح پڑھوں, وہی حسن اس کا جنازہ ہے اور وہ جا رہا ہے, جنازے کے اوپر تیر برسائے گئے ہیں, جنازے پہ تیر برسے ہیں. عزیزان گرامی یہ تو پیغمبر کے گھر کا, توجہ ہے نا آپ حضرات کی, پیغمبر کے سمیت پیغمبر کا جنازہ, جناب زہرا کا جنازہ اور جناب امام حسن علیہ السلام کا جنازہ علی کوفے کی مسجد میں حالت سجدہ میں شہید کر دیے گئے. عزیزان گرامی بڑی توجہ رہے, اب علی ابن ابی طالب نے رات ہی کے وقت نجف میں لے جا کر اپنے بابا کو دفن کیا, وہاں بھی امت موجود نہ تھی. اب آخر میں امام حسین بچتے ہیں, چلیے پیغمبر پہ جنازے پہ زیادہ سے زیادہ 12-13 آدمی موجود تھے, جناب زہرا کے جنازے پہ 8-9 آدمی موجود تھے, امام حسن کے جنازے پہ لوگوں نے تیر برسائے اور حضرت امام حسین کا جنازہ تو نہ کسی نے اٹھایا نہ کوئی اس میں شامل ہوا, بلکہ حسن کے جنازے پر تیر برسے, حسین کا جنازہ تیروں پر رہا اور امت دیکھتی رہی. عزیزان گرامی بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی, امت بھی یہ کہتی ہے جی ہم اہل بیت کو مانتے ہیں, ہم اہل بیت کو مانتے ہیں, ہم اہل بیت کو مانتے ہیں. خدا گواہ ہے دنیا اہل بیت کو مانتی ہوتی تو یہ پیغمبر کے زمانے کی بات ہے, یہ خیر القرون کی بات ہے, یہ عہد پیغمبر کی بات ہے, یہ ان لوگوں کے سامنے کی بات ہے جنہوں نے پیغمبر کو دیکھا. بیٹی کے استقبال کے لیے اٹھتے ہیں, نوازوں کو کندھے پہ اٹھاتے ہیں, علی کے لیے قدم قدم پہ کہتے ہیں وہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں. حد تو یہ ہے, ایک پرندہ آتا ہے کوئی آدمی روسٹ کر کے لایا اور پیغمبر کے پاس جب پہنچا کہا یا اللہ تو جانتا ہے میں تو اکیلا کوئی نعمت استعمال نہیں کرتا, جو تیری مخلوق میں سب سے پیارا ہے وہ بھیج تاکہ وہ کہ میرے ساتھ یہ پرندہ کھائے. یہ حدیث حدیث سے تیر کے نام سے ہے اور حدیث کی سب بڑی بڑی کتابوں میں موجود ہے. ایک مرتبہ علی ابن ابی طالب آئے, دربان نے کہا پیغمبر مصروف ہیں, علی واپس چلے گئے. تھوڑی دیر کے بعد پھر آئے, دربان نے کہا کہ آپ نے دکل باب کیا مگر پیغمبر مصروف ہیں. جب تیسری مرتبہ دکل باب ہوا, اب دربان کے کہنے کی ضرورت نہ تھی پیغمبر مصروف ہیں, پیغمبر فرماتے ہو دربان آنے دو علی ابن ابی طالب آ رہے ہیں. اور میں اس وقت تک یہ پرندہ یہ حدیث تیر کہلاتی ہے اور علی ابن ابی طالب کی زندگی پیغمبر کے ساتھ تنزیل قرآن کے زمانے میں پیدا کعبے میں ہوئے آغوش پیغمبر میں آنکھ کھولی. اب لوگ بڑے بڑے عجیب قسم کے بدتمیز قسم کے سوال کرتے ہیں, علی 3 دن تک نابینا رہے, ارے آپ نے جو یہ لفظ استعمال کیا یہ شایان شان علی ہے, علی 3 دن تک, او یار اگر یہ کہہ دے تھے علی نے 3 دن تک آنکھیں کیوں بند رکھی. یہ کہنا کہ علی 3 دن تک نابینا, یہ آپ دیکھ لیجیے گا, یہی آپ کے ہاتھوں میں بھی ہے, اسی کے اوپر لوگوں کے آتے ہیں بڑے بڑے پیغام, عجیب عجیب پڑھنے کی چیزیں آتی ہیں. عزیزان گرامی علی نے 3 دن تک آنکھیں نہیں کھولی, جب پیغمبر کی گود میں آئے آنکھیں کھول لی اور پیغمبر نے کہا یا علی تیرا آج تک یہ انتظار کرنا کہ میرے چہرے پہ پہلی نظر ڈالو گے, میرا یہ وعدہ ہے, تم نے دنیا میں آتے ہی پہلی نظر میرے چہرے پہ ڈالی, میں دنیا سے جاتا ہوں آخری نظر تیرے پہ. صلوات پڑھ رہے پھر پیغمبر نے اپنے زبان سے لحاب دہن زبان علی کے منہ میں رکھی, توجہ ہے نا, علی ابن ابی طالب کو زبان چسائی اور اس کے بعد علی خود کہتے ہیں علمانی رسول اللہ زکر زکا, مجھے پیغمبر نے یوں علوم تعلیم کیے جس طرح پرندہ اپنے بچے کو چوگا دیتا ہے. ایک مقام پہ فرمایا پیغمبر نے میرے لیے علم کے 1000 دروازے کھولے, کوئی ایسا لائق شاگرد تھا 1000 دروازے سے ایک ایک دروازے سے 1000 دروازہ کھولا. اب میری دنیا پہ علاوہ جہل بصیرت کے اعلان ہے, پوری دنیا
आपके सामने है, कुतुब खाने आपके सामने हैं। मेरा मौला किसी के पास कुछ पूछने के लिए गया हो, मेरी गर्दन हाजिर है। सारी दुनिया अली के पास पूछने के लिए आती रही, अली किसी के पास पूछने के लिए नहीं गए। अल्लामा जवादी ने लिखा, अली का किसी के पास ना जाना और हर एक का अली के पास आना, यही दलील है। आने वाले और हैं और न किसी के पास जाने वाला और है। अली कुल से अफजल है, इसलिए कि वो किसी के पास गए ही नहीं। सलावत पढ़ ले। अब कोई भी हो, चाहे अली का कितना ही बदतरीन दुश्मन क्यों ना हो, वो अली इब्ने अबी तालिब की कुछ फजीलतें ऐसी हैं, वो ना चाहते हुए भी खलीफा इमाम मासूम माने या ना माने, ना अली के इल्म का इनकार कर सकता है, ना अली की शुजात ना अली की शुजात का इनकार कर सकता है, ना इल्म का इनकार कर सकता है, ना शुजात का इनकार कर सकता है। अजीजा नगरामी बड़ी तवज्जो है आप हजरात की, जहाँ जहाँ तक आवाज पहुँच रही है, दावत दूँ अरबाब दानिश और बिनश के लिए। अली से पहले भी बहादुर लोग गुजरे हैं, अली के बाद भी बहादुर आए हैं, मगर जब अली ने दादे शुजात दुनिया में दी है, जाने वालों के किस्से लोग भूल गए, आने वाले उतनी देर तक मैदान में कदम नहीं रखते जब तक अली का नाम नहीं लेते। अली का नाम लेके तो नेजा फेंका जाए तो नहीं काटता। जाने वालों के किस्से भूल गई दुनिया और आने वालों ने मैदान जंग में या मैदान जहाद में कदम उस वक्त रखा जब या अली को पुकार लिया और अली को कुव्वत दी गई थी, वो मतलूबे कुल्ले तालिब और गालिब अला कुल्ले गालिब। अली को इतनी ताकत दी गई थी जितनी अली को जरूरत होती, जितनी अली को जरूरत होती उतनी ताकत अली इब्ने अबी तालिब को, यानी उसके सामने दी एंड लिखा ही नहीं। एक मरतबा एक चीज हमें समझ आई और वो ये, पैगंबर अकरम ने फरमाया था कि अल्लाह ने सब नबियों की फजीलतें जमा की तकसीम की थी, वो अली इब्ने अबी तालिब ने जमा कर दी। और फिर अली के फजाइल जब पैगंबर ने बयान फरमाए तो ये फरमाया, अली को मेरी ये खूबी अता की गई और अली को जिब्राइल की ताकत दी गई, जिब्राइल की कुव्वत अली को दी गई। अब एक लिहाज से जरा समझना आसान हो गया कि चलिए जिब्राइल को देखते रहते हैं, जिब्राइल पे नजर रखिएगा, कभी बताएगा तो हम समझ देंगे कि उसकी कितनी कुव्वत है। अजीजान ग्रामी बड़ी तवज्जो है, दो मौके ऐसे हैं। एक मौका ऐसा है जब पैगंबर अकरम को शहर ताइफ में लोगों ने पत्थर मारे और पिंडलियां जख्मी हो गई, तो हुजूर के बदनों पे जख्म देख के जिब्राइल बर्दाश्त ना कर सका। आ कहता, या रसूल अल्लाह मुझे हुक्म दीजिए। ताइफ जिन्होंने देखा, उन्होंने देखा होगा दो बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के दरमियान वो शहर है जिसे ताइफ कहते हैं। आ या रसूल अल्लाह, तेरी मजलूमियत और तेरे जख्म देख के मेरा दिल चाहता है ये पहाड़ इस हाथ पे उठाऊं, ये पहाड़ इस हाथ पे उठाऊं, दोनों को ताइफ के ऊपर आपस में मार दूं और ताइफ को सुरमे की तरह पीस के रख दूं। कुछ अंदाजा हुआ जिब्राइल की ताकत ये है, एक पहाड़ एक हाथ में उठाता है, दूसरा पहाड़ दूसरे हाथ में उठाता है, और अगर वो दोनों को टकरा दे तो ताइफ जैसा शहर सुरमा बन जाता है। यहाँ कुछ अंदाजा हुआ, नहीं नहीं एक और बाकी सलावत पढ़ ले। जो अली इब्ने अबी तालिब ने जब चलाई थी, अली इब्ने अबी तालिब बड़ी तवज्जो रहे आप हजरात की, जहां जहां तक आवाज पहुंच रही है, अली इब्ने अबी तालिब ने जब ये जरब चलाई थी तो मरब के बराबर बराबर दो टुकड़े हो गए थे, खोद से लेके उसके पैरों तक बराबर बराबर दो टुकड़े हो गए थे। और अगर आपके पास वक्त हो और आप मुझे इजाजत दें तो अली इब्ने अबी तालिब जब पैदा हुए, वो सांप जो लोग सामने रखते थे बच्चे को और वो नुकसान पहुंचाता, अब जब अली को भी उसी तरह सांप के सामने रखा गया या सांप अली के सामने आ गया, तो रिवायत वाला लिखता है अली इब्ने अबी तालिब का ये हाथ नहीं उठा और ये हाथ भी मुकम्मल नहीं उठा, ये दो उंगलियां उठी और सांप के मुंह में चली गई, सांप के मुंह में उल्टे हाथ की, यानी खब्बे
हाथ की बाएं हाथ की दो उंगलियां सांप के मुंह में चली गई, अल्लाह अकबर कहा, दोनों उंगलियों को खोल दिया, मुंह से लेके जहां तक लंबा था दो टुकड़े होके जमीन पे गिर गया, आधा इस तरफ था आधा इस तरफ था। अली को तो दुनिया ने उसी तरफ देख लिया था, उसी दिन देख लिया था। अली जिसके दो टुकड़े करता है वो बराबर होते हैं, चाहे वो सांप हो चाहे वो जब ये दो टुकड़े होकर जमीन पे गिरा। और फिर अली इब्न अबी तालिब ने वो खैबर का दरवाजा उठाया, खैबर पढ़ना मकसद नहीं, दरवाजा उठाया, लोग जा रहे थे, हजरत जिब्राइल देख रहे हैं और कहते हैं या रसूलल्लाह जो लोग इधर हैं, कहा ये जो खंदक है ये बड़ी है, दरवाजा उसके हिसाब से छोटा है, मगर हुजूर यहाँ से लोगों को उठाते हैं वहां पहुंचा देते हैं। जिब्राइल को चंदाजा हो गया सफीना निजात किसे कहते हैं, सफीना निजात क्यों कहा जाता है अहले बैत को, मसल अहले बैत ही कमा सले सफीना थे नू, ये कश्ती की शान है, यहाँ वालों को ले वहां पहुंचा दे। मगर कहा या रसूल अल्लाह ये बहुत गहरी है, मैं देख रहा हूँ अली के कदम ना तो नीचे तख्त उठाए हुए हैं, मगर कदम अली के फजा में मुअल्लक हैं, अली किस चीज पे खड़ा है, तवज्जो रहे आप हजरात की, अली कहाँ खड़ा है और इतने बोझ उठा रहा है। अली जहाँ खड़ा है न तुम्हें मालूम है, न इस तरह दुनिया वालों को अली इस तरह नजर आएगा। तो जिब्राइल अर्ज करता है या रसूल अल्लाह मुझे जब हुक्म मिला था कि हजरत लूत की बस्तियों को उठा लो जमीन पर से उसकी जड़ों समेत उठा लो, लूत की बस्तियों को मैंने उठाया अपने इस पर के ऊपर रखा और मैं इतना बुलंद लेके गया कि आसमान की मखलूक इनके मुर्गों की आवाजें सुन रहे थे, इनके बच्चों के रोने की आवाजें सुन रहे थे, इनके परिंदों की आवाजें सुन रहे थे, और जितनी देर तक मुझे हुक्म रहा मैं वो उठाए रहा, मगर ऐ पैगंबर तेरी अजमत की कसम ना मैं थका हूं ना मेरा पर थका है, मगर जब अली इब्ने अबी तालिब की द्वार को बर्दाश्त किया है उस वक्त से इतना बोझ महसूस कर रहा हूं। पैगंबर फरमाते हैं ये बोझ जो तुम महसूस कर रहे हो जो तुम्हारे परों तक तलवार पहुंची है, जरा ऊपर देखो कितने फरिश्ते हैं जो ऊपर खींच रहे सलवार पढ़ रहे हैं, तो अली इब्ने अबी तालिब के जिक्र से तो कोई चीज खाली आपको ना मिलेगी। और मैं जो पढ़ आयत उसके मुतालिक भी एक दो चीजें अर्ज करूं और उसके बाद आपकी तकलीफ तमाम। अली इब्ने अबी तालिब लोग कहते हैं अली अपने हक के लिए उठे क्यों नहीं, तलवार क्यों नहीं उठाई, आज भी लोग पूछते हैं जब उन्हें मालूम है वजह पता है उन्हें कि क्यों अली इब्ने अबी तलवार ने तलवार नहीं उठाई। अली इब्ने अबी तालिब के सामने दो आदमी आए, उन्होंने दो सवाल किए, एक ये शख्स ये अशस इब्ने कैस, इसने कहा या अली जब से आप कूफे आए हैं आप कहते हैं मैं मजलूम ही मजलूम हूँ, मैं मजलूम ही मजलूम हूँ, मुझ पर जुल्म किया गया, या अली आपको जब वो लोग रस्सी गले में डाल के कपड़ा डाल के ले जा रहे थे बैत के लिए तो आपकी वो ताकत क्या हुई, वो खैबर उखाड़ने वाली वो मरब के मुकाबले वाली ताकत क्या हुई। हुजूर फरमाते हैं अगर तेरी बात मुकम्मल हो गई हो तो जवाब कहूँ, तवज्जो, अगर तेरी बात मुकम्मल हो गई हो तो जवाब कहूँ और अगर कुछ बाकी है तो कहो। कहता है नहीं नहीं मुझे यही मालूम करना है कि वो कुव्वत हैदरी वो शजात हैदरी वो कुव्वत बाजू पैगंबर वो क्या हुई, वो जुल्फकार के करिश्मे वो इलाही तलवार के करिश्मे वो क्या हुए। कहा यही बात एक मरतबा शाम के हाकम ने मुझे लिखी थी, वो आज भी किताबों में मौजूद है, अली तू भूल रहा है जब तुझे इस तरह ले जाया जा रहा था जिस तरह ऊंट कुर्बानगाह की तरफ ले जाया जाता है, तो जवाब वही है आज भी सुन ले। और उसे मैंने ये जवाब दिया था, ए अमीर शाम
तू मेरी तौहीन करना चाहता था मगर चूंकि तू आमक है तारीफ कर गया, बेवकूफ आदमी है तारीफ कर गया। कहा तारीफ इसलिए कर गया, तुझे मालूम था कि मेरे पैगंबर ने मुझे सब्र का और तलवार ना उठाने का हुक्म कर रखा है, मैं तलवार ना उठाता और मैं इसमें एक लुत्फ महसूस करता था जो पैगंबर की ऐन फरमाइश के मुताबिक और उनकी पेशीन गोई के ऐन मुताबिक मेरे हर साल हालात मेरे सामने आ रहे थे। मैं तो उन हालात को देख देख के पैगंबर की तस्दीक कर रहा था, अभी अंतवाउमी या रसूलल्लाह आप कितने सच्चे थे, आपने मेरे लिए जब ऐसे खतरनाक हालात बयान किए तो मैंने आपकी खिदमत पे अर्ज किया था या रसूलल्लाह ये जो हालात आएंगे ये मेरे दीन की सलामती में होगा ना। कहा हाँ दीन तेरा मुकम्मल है, दीन सलामत है। कहा फिर कोई परवाह नहीं, जितने होते रहे जितने जुल्म हो वो होते रहे। मेरे इमाम फरमाते हैं ऐ मक्के शाम सुनो, मजलूम होना तौहीन नहीं जालिम होना तौहीन। और दूसरी बात या अली, वो आपको भी मालूम है, सबको मालूम है अली दुनिया की बहुत मजम्मत करते थे, पर तो सिरून अल हयात दुनिया, ये लोग दुनिया के पीछे पड़े हुए हैं। सबसे खतरनाक बंदा वो है और घाटे वाला वो है जो आखरत बेच दे और दुनिया ले ले। आप समझ गए मेरी बात, आखरत छोड़ दे। कुरान फरमाता है फमा लहू फिल आखरत मिन अल खलाक, आखरत में उसके लिए कोई हिस्सा नहीं है, बस आखरत में कुछ भी नहीं है, इसलिए कि तुम दुनिया में मोमजे उठा चुके हो, दुनिया खरीद चुके हो, ले चुके हो, आखरत दे चुके हो। जब पूछा गया कि इससे भी कोई बदतर है तो हुजूर ने ये समझिएगा, हुजूर ने फरमाया हाँ इससे भी बदतर है, वो शख्स तो बदतर है जो दुनिया खरीद ले आखर छोड़ दे, आखरत छोड़ दे आखरत के बदले दुनिया खरीद ले, वो बदतर है। मगर बदतरीन वो है जो किसी की दुनिया के लिए अपनी आखरत बर्बाद कर दे, किसी की दुनिया के लिए अपनी आखरत छोड़ दे। ये अगर आपको ढूंढने हो तो पाकिस्तान में चले जाइए, बहुत मिल जाए। एक सलवात पढ़ ले, जानते बूझते हुए सब कुछ ऐसा गोया कुछ जादू कर दिया गया है, दुनिया के लिए लोगों के लिए अपना दीन भी बेच रहे हैं, अपनी आखरत भी बर्बाद कर रहे हैं। अजीजाने ग्रामी, और एक मरतबा वही जो मैंने की आपकी खिदमत में, मेरे मौला से पूछा गया या अली दुनिया की कोई शय चंगी भी लगती है, कोई चीज दुनिया की अच्छी भी है? हजरत ने फरमाया हाँ छह चीजें दुनिया की अच्छी हैं। और इससे पहले एक जुमला है वो ये है कि लोग दुनिया की तरफ मायल क्यों होते हैं, हुजूर फरमाते हैं दुनिया लोगों की माँ है, दुनिया लोगों की माँ है। और जाहिर है बच्चे माँ की तरफ फितरतन मायल होते हैं। और ये पढ़ लीजिएगा आप, अली ने ये बिल्कुल नहीं कहा दुनिया यहूदियों की माँ है, ईसाइयों की माँ है, काफरों की माँ है, मुसलमानों की माँ है, मोमिनों की माँ है, नहीं नहीं, अल्लाह के इस प्यारे इमाम ने ये फरमाया है दुनिया लोगों की माँ है। और अली इब्ने अबी तालिब का ये कौल भी बच्चे बच्चे को मालूम है, दुनिया गुर्री गैरी जा मेरे गैर को धोखा दे, मैं तेरे फरेब में आने वाला नहीं, मैंने तुझे तीन तलाक दे दिया, तो जो अली सारी दुनिया की माँ को तलाक दे सकता है मुसलमानों की माँ को तलाक छह चीजें पसंद हैं, दो कदम पसंद हैं, दो कदम पसंद हैं, दो घूंट पसंद हैं, दो कतरे पसंद हैं। भाई यही सुन लीजिए और उसके बाद इल्तिमास दुआ। बिस्मिल्लाह। अल्लाह आप सब हजरात जिस जिसने पार्टिसिपेट किया इस प्रोग्राम में, अल्लाह जनाबे सकीना की बारगाह में वो मंजूर करे। मौला वो दो कदम कौन कौन से हैं जो आपको पसंद हैं? फरमाया पहला कदम जो इबादत परवरदिगार के लिए उठे, पहला कदम जो इबादत परवरदिगार के लिए उठे है, इबादत तक पहुंचे या ना, इबादत के इरादे से कलम उठे कदम उठे, अल्लाह ने नेकियां लिखना लिखवाना शुरू कर दिया। अल्लाह ने नेकियां
और तौफीकात और सवाब देना शुरू कर दिया। पहला कदम जो इबादत परवरदिगार के लिए उठे, दूसरा कदम कौन सा? जो इयादत मरीज के लिए उठे, बीमार की बीमार पुरसी के लिए उठे, बीमार की मिजाज पुरसी के लिए उठे। तो अजीजान ग्रामी ये यूं समझिए कि बीमार का पूछना, उसकी इयादत करना, मेरे और आपके आका और मौला ने इसे इबादत के साथ करार दिया है, इसे इबादत करार दिया है। और कोई शख्स ये ना सोचे कि वो हम बीमार पड़े थे, वो नहीं आए थे, हम क्यों जाएं? नहीं नहीं, अगर उन्होंने नमाज छोड़ दी हो तो आप भी छोड़ देंगे? नहीं नहीं, आप जाइएगा, इसलिए कि आपके अपने अमाल हैं। अगर उन्होंने वो तो उन्हें शर्मिंदगी होगी। बड़ी तवज्जो है आप दो, एक कदम जो इबादत के लिए उठे, दूसरा कदम जो इयादत मरीज के लिए, मरीज के मिजाज पुरसी के लिए उठे। ये दो कदम और दो घूंट पसंद हैं। कौन कौन से दो घूंट? पहला घूंट तवज्जो है आप अल्लाह, जो गुस्से को पीने के लिए, सुभान अल्लाह, कुरान फरमाता है वलकाज़मीन अलगैज, तवज्जो है वलकाज़मीन अलगैज। हमारे अम्मा का तो नाम और लकब और कुनियत वगैरह रही, ये वो हैं जो गुस्से को पी जाते हैं। ये मगलूबुल गैज नहीं होते, कभी भी मगलूबुल गैज नहीं होते, गुस्सा इन पे गालिब नहीं होता, ये अपने आप के मालिक हैं, अपने आप की मलकियत नहीं है, मालिक है अपने आप के, सारी कुवतें सारी ताकतें उनके कब्जा कुदरत में है। कभी गुस्से में आके, इसीलिए तो सीने से उठ गए थे और तलवार नहीं चलाई थी। कोई भी और रजी अल्लाह होता तो जब उसने मुंह पे बदतमीजी की थी जल्दी जल्दी सर काट देता, मगर अली के मुंह पे जब उसने बदतमीजी की तो अली उसके सीने से उठ गए। लोगों ने पूछा, ओहो बड़ी मुश्किल से काबू आया था, आपने ये क्या किया? फरमाया, उसने मेरे चेहरे पे बदतमीजी की थी, ओ खुदो अदा मेरे भर रूए अली, इफ्तिखार हर नबी ओ हर वली, तो मैं उसके सीने पर से उठ गया। क्यों? मुझे गुस्सा आया था। हुजूर, गुस्सा आए तो एक्शन में तेजी आ जाती है। आप जरा लोगों के गुस्से को मापिए तो सही, जिसे गुस्सा आया वो मरता मरता भी कुछ और ही तेज हो जाता है। अज़ीज़ाने ग्रामी, अली फरमाते हैं जब गुस्सा आया उस वक्त अगर मैं उसका सर काटता तो ये कुर्बतन इल्लाह जिहाद ना होता, इसमें मेरा गुस्सा भी शामिल। समझो है, अली तो अपनी उस जिहाद को भी इतना पाकीजा रखता है कि उसमें एक जर्रा अपने गुस्से का शामिल नहीं होने देता। जो गुस्से का घूंट पी लिया है उसे कहते हैं मैंने वो दो घूंट पसंद हैं, एक वो जो गुस्से को पीने के लिए हो और दूसरा जो जालिम के जुल्म पर सब्र करते हुए। तवज्जो है, आपने दुनिया को सब्र में देखा और हमारे यहाँ तो आपको पूरी 14 सिस्टम सिलसिले ऐसे नजर आएंगे जो दुनिया के सामने सब्र ही का नमूना है, सब्र ही का नमूना है। जिन्होंने जिनसे बढ़ के सब्र दुनिया ने किसी का और कहीं भी ना देखा, ये हैं सबर का घूंट और गजब का और गुस्से का घूंट। अच्छा मौला, वो दो कतरे कौन से पसंद हैं? फरमाया, पहला कतरा तो वो है जो किसी शहीद के खून का उसके बदन से निकल के जमीन पे टपकता है, वो कतरा जमीन पे बाद में पहुंचता है। दो चीजें उसे पहले अता हो जाती हैं, कतरे के तुराब तक मिट्टी तक पहुंचने से पहले पहले दो चीजें उसे मिल जाती हैं। एक तो कतरे के डिगने गिरने से पहले पहले उसके सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, और दूसरा ये कि तो वो तो शहीद हो गया मगर उसे ऐसी जिंदगी दी जाती है जिसे शुहदा शहीद और जावेदानी जिंदगी कहते हैं, जो जिंदगी की मोहताज नहीं होती बल्कि वो जिंदगियां तकसीम करती है। सलावत पढ़ने बुलंद आवाज से, वो सिर्फ हयात नहीं होता, वो हयात ही नहीं होता, वो मंबा हयात होता है, बल्कि जो इसकी मोहब्बत में मर गया अल्लाह उसे भी शहीद का दर्जा देता है। एक सलवात पढ़ लें बुलंद आवाज़। दूसरा और दूसरा कतरा, हुज़ूर फरमाते हैं दूसरा वो कतरा जो एक खाती गुनाहगार मुसल्ले पे बैठ के अपने गुनाहों को याद करके रोए नदामत से और उसकी आंखों से कतरा निकले। अजीजाने ग्रामी, जो गुनाहों को याद करके रोए, कतरा उसकी आंख से निकले, अल्लाह उसके सारे गुनाह माफ कर देता है। उसका कतरा इतना कीमती है। जो गुनाहों को याद करके रोए उसका कतरा तो कीमती है। जो मासूमों को याद करके रोए
उसके कतरे की क्या कीमत होगी, उसकी क्या कीमत होगी। अजीज आने ग्रामी बड़ी तवज्जो रहे आप हजरात की, इमाम फरमाते हैं और कुरान मजीद में आया एक मरतबा ऐसा होगा क़यामत के दिन कि जब लोग उनके मुँहों के ऊपर तो लगा दिए जाएंगे ताले और उनके बदन जो हैं वो गवाही देंगे, हाथ गवाही देंगे इसने ये किया, पैर गवाही, सूरह यासीन पढ़िए, सारे हाथ जबान हाथ कान आंखें सब गवाही देंगी, आंखें गवाही देंगी ये इसने देखा, कान गवाही देंगे ये इसने सुना, सब कुछ उसका गवाही देगा। जब सारा बदन गवाही दे चुकेगा, आगा शुस्त्री ने लिखा एक तवज्जो रहे आप हजरात की, कालत शफरत बिन अशफार ऐना है, उसकी आंख का एक पलक, ये पलक नहीं है, पलक वो है जिस पे लोग सुरमा लगाते हैं, ये अबरू है, पलक के लिए है, पलक एक पलक उठेगी और कहेगी माबूद सारे बदन ने तो इसके खिलाफ गवाही दे दी, मेरे पास भी इसकी छोटी सी गवाही है। एक मरतबा इस पे इतना गम तारी हुआ था कि इसकी आंख में नम आ गई थी और मैं अकेला एक शफरा अशफार नास में से एक शफरा जो था वो उसमें से हो गया, वो भीग गया, अगर जो वो मच्छर के पर से भी कम था मगर इसका आंसू इतनी आंख में नमी आई कि एक पलक जो था वो भीग गया। ये परवरदिगार मेरे पास भी इसकी नेकी है, कहा जाएगा इसकी ये नेकी। और एक दूसरी रिवायत में आप एक सलवात पढ़े मासूमीन के आदिश में आया है मन दमा फीना, जो हमारे दर हमारी मोहब्बत और मुसीबत पे रोए और उसकी आंसू उसके रुखसार पे चले टपके, अल्लाह उसके सारे गुनाह माफ़ कर देता है। और एक मरतबा एक मौर्रख ने लिखा कि एक क़यामत के दिन जब वो सारे उसके हिसाबात हो चुकेंगे तो एक फरिश्ता वो कहेगा परवरदिगार इसकी एक छोटी सी अमानत है मेरे पास। जब वो उस पोती को दो कतरे जो पसंद हैं अमीरुल मोमिनीन को, उस दूसरे कतरे का अब जिक्र है, वो जो दूसरा कतरा है वो एक इंतहाई लतीफ़ किस्म के पर्दे में रख के महशर में इरशाद परवरदिगार है जो एक राई के बराबर भी नेकी करेगा वो पत्थर के अंदर की होगी तो निकाल के उसके सामने पेश की जाएगी, आसमानों से ऊपर चली जाएगी तो भी ला के वो बताया जाएगा ये तेरी नेकी है। इमाम के गम में निकलने वाला आंसू क्या वो बेकार चला जाएगा, क्या वो जाया चला जाएगा? नहीं, यहाँ तो जनाबे ज़हरा के रुमाल पे पहुंचेगा और वहाँ एक मोती की सूरत में होगा और फरिश्ता अर्ज करेगा बारिलाहा ये जो आदमी इसका हिसाब अब हो रहा है इसकी एक अमानत है मेरे पास। चुनांचे लिखा है कि जब वो अमानत पर से पर्दा हटाया जाएगा तो वो इतना चमकेगा कि सारा महशर उसी की रोशनी से चमकने लग जाएगा। चुनांचे हुक्म हो गया बंदा है खुदा ये तेरा मोती है जो जिसे अपने पास अपने ले ले और इसको बेच दे और इसके जरिए से अपनी शफात का इंतजाम कर। चुनांचे लिखा है आदम के पास जब मोती पहुंचेगा आदम कहेगा मैं इसकी कीमत नहीं बता सकता, नूह कहेंगे मैं भी इसकी कीमत नहीं बता सकता, इब्राहिम कहेंगे हम अगरचे खलील हैं मगर हमने आज तक ऐसा मोती ना देखा है ना हमें मालूम है, हजरत ईसा तक लोग कहेंगे कि माबूद हमें इसकी कीमत मालूम नहीं, हम क्यों अंदाजे से इसकी कीमत बताएं जबकि इसकी असल कीमत हमें मालूम नहीं। जब पैगंबर अकरम पे पास बात आएगी अब पैगंबर के बाद तो कोई नबी नहीं, अब वो फरिश्ता कहेगा अब कहाँ लेके जाऊंगा या रसूल अल्लाह आप तो आखिरी नबी हैं, मेरे पाक पैगंबर फरमाएंगे देखो ऐ बलक ऐ फरिश्ते मैं तुझे वो हस्ती बताता हूँ जो इसकी कीमत बता सकती है, मैं वो हस्ती बताता हूँ जो इसकी कीमत बता सकती है। अज़ीज़ान गिरामी पैगंबर अकरम पूछेगा कौन है वो हस्ती, पैगंबर फरमाएंगे जाओ मेरे बेटे हुसैन के पास, जाओ मेरे बेटे हुसैन के पास, वो आदमी वो मोती लेके इमाम के पास आएगा, इमाम जैसे ही वो मोती देखेंगे अपनी जगह से उठ खड़े होंगे और कायम
عرش کو پکڑ کے, یہ میں اس روایت کے لفظ پڑھ رہا ہوں, قائم عرش کو پکڑ کے کہیں گے معبود یہ موتی, کوئی قیمتی موتی کسی چیز کے کسی کان سے یا کسی سے نکلا موتی نہیں, یہ موتی یہ بازادار جو ہے, ایک دفعہ مجلس سے گزر رہا تھا, میرا بصائب کا ذکر سنا, اس کی آنکھ سے یہ آنسو ٹپکا, فرشتوں نے اسے محفوظ کر لیا, اب یہ اس کی شفاعت اس کے ذریعے چاہتا ہے, پروردگار یہ مجھ مظلوم کی مظلومیت پہ رویا تھا, یہ مجھ بے کس کی بے کسی پہ رویا تھا, پروردگار یہ میرے مصائب سن کے رویا تھا, اس کی جزا یہ ہے, اس کی جزا یہ ہے کہ اسے بھی معاف کر دے, اس کے ماں باپ کو بھی معاف کر دے. عزیزان گرامی, مجھے دو لفظ مصائب کے اور عرض کرنا ہے, اس کے بعد آپ کی تکلیف تمام. یہ جو شب عاشور ہوتی ہے نا, عاشور سے پہلی رات, عشرے سے پہلی رات, حضرت امام حسین نے اس رات میں بہت کام کیے, چراغ گل کر کے کہا صحابہ سو جو جانا چاہتا ہے وہ چلا جائے, جب روشن کیا پھر انہیں تبلیغ بھی کی, انہیں ان کے مقامات بھی بتائے اور انہیں تلقین بھی فرمائی, بڑی توجہ رہے, اور پھر اس کے بعد اہل بیت کے قیام کا بھی معائنہ کیا, اور ماؤں کے پاس گئے جو صبح اپنے بچوں کی قربانی پیش کرنے والی تھیں, ہر ایک کو دلاسا دیا. عزیزان گرامی, بڑی توجہ رہے آپ حضرات کی, اس دوران ایک مرتبہ امام نے ایک حکم دیا, اور وہ حکم یہ تھا کہ سارے خیمے میرے خیمے کے قریب کر لو, یہ اپنی آنکھوں کو سام کے سنبھال کے لفظ سننا, اپنے خیمے میرے خیمے کے قریب کر لو, لوگ آئے اپنے خیمے اکھاڑے اور امام کے خیمے کے قریب لے کے آئے. جب خیمے لگا رہے تھے نا, ان کی آواز بلند ہو رہی تھی, ظاہر ہے جب خیمے لگتے ہیں آواز بلند ہوتی ہے, کوئی کہتا ہے رسہ پھینکیے, کوئی کہتا ہے رسہ کھینچیے, آپ کا بیمار امام بستر بیماری سے اٹھے, بابا کی خدمت میں آئے, آپ کہتے ہیں بابا یہ تیرے صاحب مجھے بڑے پیارے ہیں, میں انہیں دفن کروں گا, میں ان کی قبر پہ سلام پڑھوں گا, میں انہیں بے ابھی انتم و امی بھی کہوں گا, بابا مجھے بہت پیارے ہیں, میں السلام علیکم یا اولیاء اللہ کہہ کے انہیں سلام کروں گا, مگر بابا یہ خیمے لگا رہے ہیں, ان کی آوازیں بلند ہوتی ہیں, وہ میری پھوپھیوں تک پہنچتی ہیں, انہیں کو خیمے دور لے جائے. امام اپنے بیٹے کے سینے پہ ہاتھ رکھ کہتے ہیں بیٹے سجا, آج میرا انتظام ہے, خیمے لگ جانے دے, کل تیرا ہوگا, جہاں چیز جی چاہے لگوا لینا, بس میں مصائب پہ پہنچ گیا. عزیزو دوسرا دن ہوا, عصر کا وقت تھا, سجاد کہتے ہیں میرے بابا کا یہ جملہ مجھے اس وقت یاد آیا جب میرے خیمے کے سامنے کھڑے ہو کے شمر نے کہا, لوٹو تبرکات علی و بطول کو, قیدی قیدی بنا کے لے چلو آل رسول کو. امام اپنی اس رات میں بھی جب تک مصروف بھی تھے, مگر لکھا ہے جب بھی آتے کبھی جناب زینب کے خیمے میں حضرت سکینہ کو اٹھاتے سونے پہ لگاتے, کبھی رباب کے پاس بیٹھی بھی دیکھتے, اٹھاتے سکینہ کو اپنے سینے سے, یہ امام کی زندگی ظاہری کی آخری رات, کبھی سینے سے لگاتے, کبھی لیٹ جاتے اور کہتے بیٹی میرے سینے پہ لیٹ جا, تو میرے سینے کی ٹھنڈک, پیاس اگرچہ بہت ہے مگر تیرے سینے پہ لیٹنے سے مجھے ایک سکون ملتا ہے. سکینہ نام ہی تسکین حسین کا ہے. عزیزو میرے امام اپنی بیٹی سے پیار بھی کر رہے ہیں, مگر جب شام غریباں آئی خیموں کو آگ لگی, راوی کہتا ہے سیدوں کے بچے یوں دوڑے جس طرح تسبیح کا دھاگا ٹوٹ جاتا ہے, دانے بکھر جاتے ہیں, ایک بچہ جس کے دامن کو آگ لگی ہوئی تھی, کہتے ہیں لکھا ہے کہ وہ بچہ دوڑ رہا تھا, حمید بن مسلم کہتا ہے میرے دل میں ترس آیا یہ بچہ جل کے مر جائے گا, آگ بجھاؤں میں دوڑا, جب تک ہمت رہی بچہ دوڑتا رہا, جب ہمت ختم ہو گئی بچہ سامنے بیٹھ گیا اور ننے ننے ہاتھ جوڑ کہتا ہے بندہ خدا مجھے ہاتھ نہ لگانا, میں حسین کا بیٹا نہیں, میں حسین کی بیٹی ہوں, مجھے جل کے مر جانے دے, مگر غیر محرم کا ہاتھ مجھے منظور نہیں ہے. حمید کہتا ہے جب آگ بجھی بچی کہتی ہے اے حمید ایک مہربانی اور کر, مجھے نجف کا راستہ بتا, آج جس لوگ سے جس راستے سے لوگ جاتے ہیں 80 کلومیٹر ہے, اس زمانے میں 60 کلومیٹر سے زیادہ تھا نجف کا فاصلہ. حمید کہتا ہے بی بی نجف تو بہت دور ہے اور یہاں شام غریبہ کی تاریکی ہے, اندھیری پہ اندھیری آ رہی ہے, تو نجف کیسے جائے گی اور نجف میں تیرا کون ہے؟ کہتی ہے حمید تجھے پتا نہیں, نجف میں میرے دادا نہیں رہتے, میرے دادا
दादा अली रहते हैं, मैं जाऊंगी कब्र पे हाथ रखूंगी, दादा मेरे चचा मारे गए, मेरे बाबा मारे गए, मेरे भाई मारे गए, मेरे खानदान के सब मारे गए, बाबा फूफियों की चादरें लुट गई, बाबा फूफियों के देवर लुट गए, मेरा नन्ना भाई अली असगर भी शहीद हो गया। अजीजान ग्रामी, ये जनाबे सकीना बिनतुल हुसैन है। अब शाम गरीबा, आप जिनने उन्हें ज्यारत की है वो मेरी तस्दीक करेंगे, आप तिल्ला ज़ैनबिया पे जाके एक ज्यारत पढ़ते हैं जनाबे सानिये ज़ारा की, उसमें एक सलाम आपको मिलता है, मेरा सलाम हो ज़ारा की उस बेटी पे जो शाम गरीबा को हुसैन को फिकरे हुए फैले हुए बच्चे तलाश कर करके जमा करती रही, जिसने जमा किए थे इमाम के छोटे छोटे बच्चे। अजीजो जब बच्चे जमा कर रही थी, देखा कि सकीना नजर नहीं आ रही, कयामत टूट गई दोनों बहनों पे, दोनों फूफियों पे, हाय सकीना की अजमत, सकीना की प्यार, सकीना का बाबा के साथ और सकीना का एहतराम सब आंखों में घूम गया, और सारे दिन के मसायब एक तरफ रह गए, आसमान की तरफ देख के काबारे रहा, हमारी सकीना कहाँ गई, बुलंद आवाज से पुकारना शुरू किया, सकीना सकीना कहाँ हो, इधर उधर देखा नजर नहीं आई। अजीज आखिर गंजे शोदा में गई, क्या देखा, एक लाश के साथ लिपटी हुई है। जब करीब गई, लाश से आवाज आई, ज़ैनब बहन आहिस्ता बोलो, अभी थोड़ी देर पहले आई है, कुछ सुकून महसूस कर रही है, प्यासी भूखी है, तमाचे भी लगे हैं, कान भी जख्मी है, सीने पे लेट के कुछ सुकून महसूस कर रही है, जरा आराम से बोलो। अजीजो ये सकीना की पहली मुलाकात है अपने बाबा के साथ, शहादत के बाद बीबी की दो मुलाकातें हुई अपने बाप से शहीद होने के बाद, पहली मुलाकात तो ये है, सर मौजूद न था, बदन मौजूद था, बाबा के सीने पे लिपटी और सीने पे लिपट के बाबा के लिए और अपने लिए वैसे तस्कीन हुई, ये पहली मुलाकात है, जिगर थाम लीजिए, और दुआ कभी तक नहीं रोई वो अब रोएगी। अब दूसरी मुलाकात वो उस वक्त हुई जब सर मिला, यहाँ बदन नहीं था, पहले सर नहीं था, बदन से मुलाकात हुई, अब सर मिला है, बदन नहीं था, बाबा का सर मिला, सर पे मुंह रख के कहती है, बाबा बाबा तेरे बाद तमाचे लगे, बाबा मेरे दूर उतारे गए, बाबा हम कैद हुए। अजीजो बाबा के मुंह पे मुंह रख दिया, एक मर्तबा का बाबा अभी मैंने ख्वाब में देखा था, आप मुझे लेके जा रहे हैं, आप मुझे छोड़ के न जाइएगा, बाबा के मुंह पे मुंह रख दिया, एक मर्तबा का बाबा, दूसरी मर्तबा का हाय बाबा, तीसरी मर्तबा हाय कहा, मगर बाबा न कह सकी, बीबियां झुकी, एक लर्जा तारी था नन्ही सकीना के बदन पे, और आवाज आई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हमारी बेटियां ताबूत बनाएंगी, जब ताबूत उठाए एक मर्तबा शाम की तरफ मुंह करके कहना, बीबी तेरा ताबूत उठा रहे हैं। Ya Hussein, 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 Ya Hussein,